हाँ भाई, कुछ भी बोलो, तालाब के किनारे बैठने का मजा ही कुछ हो रहा है। हे भगवान, मेरे घर वाले 2-3 दिन से भूखे हैं। अगर आज मछली नहीं पकड़ाया तो मेरे घर वाले भूखे मर जाएंगे। प्लीज भगवान मेरी मदद करो। थैंक यू भगवान, थैंक यू थैंक यू। और अभी तो रुको।